रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ज़ल्ज़ला एक कुदरती आफत है। ये क्यों आता है, इसकी वजह क्या है? आज की इस वीडियो में साइंस और कुरान की रोशनी में इस पर बात करेंगे। मुख्तसर बात पाकिस्तान में आने वाले ज़ल्ज़ले पर भी होगी। नाजरीन, इल्म रियाज़त के माहिरीन के मुताबिक ज़मीन में मौजूद टेक्टोनिक प्लेट्स की हरकत की वजह से ज़मीन में लर्जिश पैदा होती है, जिसका नतीजा ज़ल्ज़ला है। ज़मीन में मौजूद पहाड़ कीलों की मानिंद हैं और ये ज़ल्ज़ले की शिद्दत को रोकने में कारगर साबित होते हैं। दूसरी जानिब शरीयत के मुताबिक उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि जो कोई औरत खुशबू लगाती है और इसका असर गैर मर्दों तक रहता है, शराब और ज़िना आम हो तो ज़ल्ज़ले आते हैं। नाज़रीन, कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट ये भी कहते हैं कि हार्ट टेक्नोलॉजी की बदौलत भी मसनूई तौर पर ऐसी आफात पैदा की जाती हैं जो बुनियादी तौर पर कायनात के निज़ाम में छेड़छाड़ की वजह से होता है, मसलन सैलाब और ज़ल्ज़ले। मीरपुर आज़ाद कश्मीर के करीब जातला अली बेग अफसलपुर के इलाके में शदीद ज़ल्ज़ला आया और इसका मरकज़ जहलम के शुमाल में 12 किलोमीटर दूर मीरपुर के करीब था। ज़ल्ज़ले की शिद्दत 7.1 रेक्टर स्केल पर रिकॉर्ड की गई है, जबकि ज़ल्ज़ले से जहां सड़कें दोलख्त हुईं, वहीं कई घर और मसाजिद भी इसकी शिद्दत बर्दाश्त न कर सके और माली नुकसान के साथ साथ बड़े जानी नुकसान का भी खदशा है। इतलात के मुताबिक 2 बच्चों समेत 5 अफराद इस आफत की नज़र हुए और जान की बाजी हार गए, जबकि ज़ख्मियों की तादाद 100 से ज़ायद हो चुकी है। सड़कें टूटने की वजह से ज़मीनी राब्ता भी मुनक़ता हो गया है। दूसरी जानिब पाक फ़ौज की जानिब से फ़ज़ाई ऑपरेशन का जायज़ा भी लिया जा रहा है। अगर देखा जाए तो तमाम दुनिया के मुसलमान, खुसूसन पाकिस्तान के मुसलमानों के लिए आजमाइश है। कहीं नागहानी आफात, कहीं जंगो जदल से अमवात, तो किसी जगह अफलास के डेरे। हुक्मरानों और रियाया को सोचना होगा कि बैक वक्त इतने महाज खुल गए हैं, क्या ये हमारे अमाल का नतीजा तो नहीं? यकीनन हमें तौबा और अल्लाह की तरफ रुजू करना है।